हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए एक नई वीडियो लाया हूँ जिसे देखकर आप बहुत ही हैरान हो जाओगे। मेरे फ़ोन की आवाज़ बहुत ही कम थी। मैंने वो गूगल पे सब जगह ट्राई करा, पर मुझे एक दो फ्रेंड ने बताया था कि एक आप एप्लीकेशन डाउनलोड करो। तो मैंने एक एप्लीकेशन डाउनलोड करी है, आपको भी बताता हूँ। जैसे आप प्ले स्टोर खोलोगे तो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर सर्च करना है VOL वॉल्यूम B। देखो मैं सर्च मारा, देखिए आ गया VOL। आपको ये सर्च करना है, जहाँ पर एक एप्लीकेशन दिखेगी आपको। मैंने तो ये इंस्टॉल कर रखी है, आप भी एक बार इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। आप इसको 40 से ज़्यादा मत ना करें, नहीं तो आपका स्पीकर ख़राब हो सकता है। अगर ये वीडियो रियल ना हो तो मेरे चैनल को ब्लॉक कर देना। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर फ्रॉम माय चैनल ब्रेन साइंस।